वेलमार्क लो प्रेसर रे परिणत है लघुचाप। बंगोपसागर में स्पष्टजनित लघुचाप क्षेत्र सक्रिय रही। आगामी 12 घंटे यह अवपात रूप नेब। यह प्रभाव में आज और काली पाग मेघ रहिबा सहित वर्षार प्रभाव नहीं पूर्वानुमान कर राज्यर विभिन्न स्थान में कोहला पाग सह हालुका वर्षा होबार संभावना रही। आसंता 24 घंटे उत्तर उत्तर पूर्व दिग को गति करी यार प्रभाव ओडिशा उपर देखाइबाकू जाउछि। तेबे संपूर्ण रिपोर्ट कौन रही चलतु देखा, किंतु ता आगुरी आपण माने वीडियो को लाइक करि नियंतु, ता सहित चैनल को सब्सक्राइब करी एही वीडियोटी आपण माने केउं जिल्लार देखुचंदी निहाती गोटिए कमेंट कर जणांतु। बंगोपसागर रे सक्रिय रही लघुचाप। यह प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में हालुका वर्षा धरी रही। वर्षा जो तापमात्रा सामान्य बढ़ी शीत कम अनुभूति होउछि। आहरी 2 दिन जाए राज्य में वर्षा सह मेघुआ पाग लागि रहिबो बोली पूर्वानुमान कराଯାଇଛି। एने भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइछि। आज दक्षिण और उपकूल ओडिशार विभिन्न जिले में वर्षा होबार संभावना रही। से भाई आसंता काली कटक, पुरी, खोर्धा, भद्रक, बालेश्वर, केन्दुझर, ढेंकानाल, अनुगोल, बौद्ध, नुआपड़ा, बलांगीर, कलाहांडी, कंधमाल, नवरंगपुर, रायगड़ा, कोरापुट और मालकानगिरी भली जिले में वर्षा होगा नहीं पूर्वानुमान कर ओडिशार एवं 3 दिन जाए तापमात्रा विशेष परिवर्तन होबार संभावना नहीं। डिसेम्बर 22 तारिख पर तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री जाए कमिब। ता सहित शीत बढ़ा नहीं पाणीपाग केन्द्र पक्षर आकलन करपटे सक्रिय लघुचापटी एवं पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में केन्द्रीभूत रही। यह उत्तर पश्चिम दिगरे दक्षिण आंध्र उपकूल आड़ को गति करुछि। आगामी 12 घंटे अवपात परिणत होबार संभावना रही। यह दृष्टि रखी डिसेम्बर 19 ରୁ 22 तारिख जाए ओडिशा उपकूल में मत्स्यजीवी मानक समुद्र भीतर को जावाक बारण कर।